अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों ने टाइटल पढ़ के देख ही लिया होगा कि आज मैं किस बारे में वीडियो बनाने लगा हूँ। तो आज मैं एक वीडियो बनाने लगा हूँ एक बेबी चैंपियन बोर्ड पे जो कि स्टीम से चलती है। तो इसके ऊपर ये सारी इसकी साइड ऑफ इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई है। तो अभी हम लोग फिर इसको अनबॉक्स करते हैं। तो अब आपको बताता हूँ इसका सारा प्रोसेस। तो इसके पीछे से एक साइड से हम लोग पानी डालेंगे। जो पानी होगा वो सारा इसके अंदर स्टोर हो जाएगा। फिर हम लोग इस कैंडल होल्डर के ऊपर कैंडल लगाएंगे और ये फिर हीट अप होके तो इसके पीछे से स्टीम निकलेगी जिससे हमारी बोट पानी में चलेगी। तो अभी आप लोगों को हम प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। सबसे पहले हम लोग इसमें पानी डालेंगे। आप किसी चीज़ से भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सिरिंज इस्तेमाल करें। अच्छा, तो अब पानी भरने के बाद अब हम लोग कैंडल को लाइट अप करेंगे। अब लाइट अप करने के बाद हम लोग इसको इस तरीके से अंदर डाल देंगे। तो अब इसको हमने लाइट अप कर दिया। अब हम लोग इसको पानी में डालेंगे।